गाइस, आप सभी को मैं अपने मैंगो के साथ ऑफिशियली मिलाना चाहता हूँ। ये मेरा पैरट है, इसका नाम मैंगो है और ये रेस्क्यू पेट है। इसे मैंने बचाया था, ये इंजर्ड था और ये हमारे घर पे आ गया और मैंने इसे पाल लिया। और ये इसका पुराना घर है, आप देख सकते हो। मैंगो वहाँ पे जाके मम्मा के हेड के ऊपर बैठ गया। तो ये मैंगो का पुराना घर है जिसमें मैंने पहले इसे रखा हुआ था और आज मैं इसके लिए ये नया घर लेके आया हूँ। यूजुअली मैंगो को मैं ओपन रखता हूँ, बस कभी मुझे कहीं पे जाना हो तो मैं ये इसका नया पिंजरा लेके आया था जिसके अंदर मैं इसे डालने की कोशिश कर रहा हूँ। बट अभी मैंगो को थोड़ा मस्ती मारने का मूड है।